कटक एससीबी मेडिकल ट्रमा केयर एचडीयू रे वेंटिलेटर भांगिबा घटनार आरंभ होइछ तदंत किए आ कहीं वेंटिलेटर को भांगिला से नहीं एससीबी अधीक्षक और हॉस्पिटल मैनेजर को सब वेंटिलेटर कंपनी अधिकारी ता जांच कर जो सेमी आईसीयू रे बाहानगा रेल दुर्घटना आहत माने चिकित्सित होते सेठारे एभली घटना घटी एचडीयू रे थिबा 6टी वेंटिलेटर 4टी ठीक थिबा बेले बाकी 2टी कार्य करुनथिबा एससीबी अधीक्षक कहते 2टी जाक वेंटिलेटर कंप्रेसर और पाइप को असामाजिक माने छिड़ाई देछंती एवं सेतरे पानी पसिथिबा जाना पड़िछि। या छडा अन्य एक ऑक्सीजन रूम रो ताला भी भांगी देछंती दुर्बृत्त। मंगलवार वेंटिलेटर संस्था केटीपीएल पक्षर संपूर्ण रिपोर्ट पाइबा परे परवर्ती पदक्षेप नियाजिबो और थाना रे एतला भी दियाजिबो बोली एससीबी अधीक्षक सुधांशु शेखर मिश्र कहते।